اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين فكان الله غفورا رحيما. واجب الاحترام سامعین محترم، اللہ احکم الحاکمین دی حمد و ثنا دے بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء امام الحرمین سید الثقلین شفیع المذنبین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی دے صاحبو اور عزیز ساتھیو، اج دا عظیم الشان اجتماع اور پروگرام جس دے اندر تسی حضرات بڑے ذوق اور بڑی محبت دے نال علاقہ بھر تو کثیر تعداد اندر تشریف فرما ہو اور علماء کرام دے بیانات، خیالات اور خطابات سماعت فرما رہے ہو. میرے تو قبل جماعت دمایا ناز خطیب حضرت مولانا قاری محمد خالد مجاہد صاحب، مولانا محمد حسین مدنی صاحب، محترم مولانا منشا قادری صاحب اور دیگر علماء کرام دے بیانات اساں سماعت فرمائے نے. رب العالمین دے حضور درد دل نہ اے دعا فرمانا، اللہ ساڈا سب دا آنا بیٹھنا اپنے دربار اندر مقبول و منظور فرمائے اور ساڈے ساریاں دی نجات دا ذریعہ اور سبب بنائے. میرے ذمے پردہ اور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا انہاں دی سیرت و کردار دے حوالے نال گفتگو کرن دا حکم دتا گیا، اور میں کوشش کراں گا انشاءاللہ کہ اپنی گزارشات اور معروضات
इस ओनवान और इस हवाले नाल ही तो साडे गोश गुजार कर सका। प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम आप दी जिंदगी और आप दी जिंदगी दी एक एक सांस अल्लाह ने अहले ईमान वास्ते कामिल और अकमल नमूना बनाया। हुजूर अलैहिस्सलातो वस्सलाम आपने सानू जिंदगी गुजारन दा वल दसिया, तरीका समझाया, सलीका दसिया। कुरान पाक दा मुताला फरमाओ, हदीस पाक दा मुताला करो, जिंदगी दे तमाम मुतालिक जो मसाइल ने अल्लाह दे कुरान चो मिलनगे। और अगर कोई बात कुरान चो ना मिल सके, इदा मतलब ए नहीं कि ओ मसला कुरान अंदर मौजूद नहीं। मेरा ईमान है और मेरा दावा है कि इंसान दी जिंदगी दे मुतालिक तमाम मसाइल दा हल अल्लाह दे कुरान अंदर मौजूद है। कोई बात अगर कुरान पाक चो ना मिल सके, इदा मतलब ए नहीं कि वह कुरान अंदर मौजूद नहीं। असल बात ए वे कि साड़ी अकल, साड़ा फहम, साड़ी फरासत उथों तक पहुंच नहीं सकी कि असी कुरान चो ओनू अखज कर सकीए। फिर ओदी तफसीर, ओदी तशरी आमिना दिलाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दी जबाने नबुवत ने फरमाई। हजूर अली सलाम ने जिंदगी दे हर कदम ते उम्मत दी रहनुमाई फरमाई। मां बाप दे हक दसे, बरादरी दे हक दसे, रिश्तेदारां दे हकूक बयान फरमाए, बड़ियां दे हक दसे, छोटियां दे हक बयान फरमाए। हजूर अली सलाम ने खावन दे हक दसे, आपने बेटियां दे हक दसे, आपने बीवियां दे हक दसे। और प्यारे पैगंबर अली सलाम आप दियां बनात नू देखिए, आप दियां अजवाज नू देखिए। अल्लाह जुल जलाल वाली कराम ने ऐसी जिंदगी प्यारे पैगंबर अली सलाम दी अजवाज और आप दी बनात दी बनाई के कयामत तक दे आन वालियां औरतां वास्ते अल्लाह जुल जलाल वाली कराम ने बेहतरीन सीरत ते बेहतरीन नमूना बना दीती। आओ जरा अल्लाह दे कुरान दे अल्फाज ते गौर फरमाइए। पर्दा और सीरत सैयदा फातिमा तज़हरा रजी अल्लाह ताला अनहा। आओ जरा अल्लाह दे कुरान ते तवज्जो करिए कि रब्बुल आलमीन ने प्यारे पैगंबर अली सलाम दियां बीवियां नू आर्डर फरमाया, बीवियां नू हुक्म फरमाया। अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने या निसा अन्नबी है इत ही हो जे ढिले ढिले जे अज बैठे हो, पता नहीं को परेशानी ते नहीं। अच्छा अगर को परेशानी है भी है तो मैं दुआ करना अल्लाह सारियां परेशानियां दूर फरमा दे। मौलवियां बारी तुसी आमीन घट आखनी, अपनी बारी ते कह छड़िया करो अल्लाह सारियां दियां सारियां परेशानियां दूर फरमा दे।
آو ذرا اللہ دے قرآن دے الفاظ تے غور فرمائیے. اللہ ذل جلال والی کرام اپنے پاک پیغمبر علی صلوات و سلام دیاں ازواج مطہرات نو آرڈر فرما رہے نے. میرا ایمان تے میرا عقیدہ اے وے نبی دیاں بیویاں نالوں پاکیزہ ہستیاں دنیا تے اور کوئی میسر نہیں آن گیاں. نبی دیاں بیویاں دا کردار سب تو اعلی. اللہ دا قرآن اس دے باوجود اعلان فرما رہا. اللہ فرما دے نے یا نساء النبی لستن کا احد من النساء ان اتقیتن فلا تحزن بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض وقل قولا معروفا وکرن فی بیوت کن. آڈر نبی دیاں بیویاں نو ہو رہا. او بنگلے والے او ساتھیو ارد گرد تو آن والے او پروانے او قرآن دیو. آمنا دے لال دیاں بیویاں نو آڈر مل رہا. وکرن فی بیوت کن وکرن فی بیوت کن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اج ذرا اپنے معاشرے تے نظر دوڑانا. اپنے ارد گرد حالات دا جائزہ لینا. اپنے ارد گرد اپنے معاشرے تے نظر رکھنی ہے. مسلمان دی بہو بیٹی سرے بازار چل پھر رہی ہے. پوری طرح بن سنور کے بازار وچ جا رہی ہے. دوپٹا ایک دور ہوندا سی جدو چہرے تے دوپٹا تے چادر ہوندی سی. چہرے تو چادر ہٹی تے سر تے آ گئے. سر تو چادر ہٹی سر دا دوپٹا ہٹیا تے گلے وچ آ گیا. ہن او وی وقت آ گیا گلے چو وی دوپٹا لگ کے اپنے گلے چو دوپٹا اتار کے اپنے گھر دی کلی تے ٹنگ دیتا ہے. سارے بازار مسلمان دی بہو بیٹی ننگے سر جائے تے مسلمان دی بیٹی ننگے منہ جائے تے مسلمان مان دی بہو بیٹی گلے دی اندر دوپٹا ڈال کے جائے تے مسلمان دی بہو بیٹی. حالانکہ رب العالمین نبی دیاں بیویاں نو آرڈر فرما رہنے وکرنا فی بیوت کن اپنے گھراں وچ رہنا. کتھے رہنا؟ وکرنا فی بیوت کن تے گھر وچ رہ کے بھی آرڈر کیے. ایک دن میرے تے تواڈے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ دا ایک غلام ہے. آپ دا ایک جانسار ہے. آپ دا ایک صحابی ہے. حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم نے رضی اللہ تعالی عنہ میرے پاک پیغمبر دا اکھاں تو نبی نا صحابی ہے. اور اے دی بھی قسمت دے کیا کہنے اے دی عظمت دے اے دے نصیبے دے کیا کہنے. صحابی کیڑا کہ جس صحابی دے بارے اللہ ذل جلال والی کرام اپنے پاک پیغمبر علیہ السلام نو فرما رہے نے عبس و تولیٰ.
इथे आखिया जांदा और लो जनाब परदा अख दा परदा होना चाहिए, अख दी हया होनी चाहिए। और मैं रब दा वास्ता दे के पूछना चाहना, हया तेरी अख विच ज्यादा या मैं ऐशा सिद्दीका दी अख विच ज्यादा सी, हया तेरी अख विच ज्यादा या सैयदा खदीजा विच ज्यादा सी, हया तेरी अख विच ज्यादा या सैयदा फातिमा दी अख विच ज्यादा सी। मैं सारी कायनात दिया हयादार औरतां फातिमा दे पैर दी जुत्ती तो कुर्बान कराते हक अदा नहीं हो सकता। इथे कहा जांदा दी हया परदा अख दा परदा होना चाहिदा। ते इधरों फरमाने पैगंबर भी सुन लो, आमिना दे लाल अलैहि सलातो वस्सलाम दा ओ सहाबी आप दा ओ परवाना ते ओ गुलाम के जदो मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलाम नो मिलन वास्ते दिल कर पिया। और ओ लोग भी कैसे खुश नसीब ने जदो दिल परेशान होया महबूब दा दीदार कर लिया, दिल परेशान होया आमिना दे लाल दी ज़ियारत कर ली, दुख दूर हो गया। प्यारे पैगंबर अली सलाम दा गुलाम टुर पिया, अखां तो नबी ना पुछन वाले आ पुछया, अब्दुल्ला महबूब नू लब किवें लैने? उन्हें आखिया तरीका ही बड़ा सौखा है, तरीका ही बड़ा सौखा। मैं टुर पैना जिधरों जिधरों खुशबू आउंदी जांदी है पता लगदा महबूब इधर ही चल के गया ने, पता लगदा जांदा आमिना दे लाल अलैहि सलाम ऐस रस्ते तशरीफ ला गया ने। ओ सहाबीए रसूल टुर पै मेरे महबूब अलैहि सलाम नू तलाश कर दे। अल्लाह दे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वस्सलाम काफरां दे करीब तशरीफ फरमाने और मुतालबा जो ओना दा से के सानू वखरिया पढ़ाया कर, मसले समझाया सुनाया कर, इन्ना माड़े हुजूर ए मसला जरा मेनू समझाया जे, आका ए भी जरा दसिया जे, हुजूर लगदे हथी ए भी जरा समझा दियो। मेरे पाक पैगंबर अली सलाम ने जरा महसूस फरमाया, ओए अब्दुल्ला हर वेले तुहाडे कोल ही ते मैं हुन्ना वा, उत्थे पुछ दस लिया करो, मैं स्पेशल टाइम कढ के इन्हां वास्ते आया ते मसला दरियाफ्त करन वास्ते आ गया। मेरे महबूब दी पेशानी मुबारक ते जरा सलवटां पईआं, इबने उम्मे मकतूम घर वल टुरिया ते आसमान तो जिबरील मेरे मुहम्मद वल टुर पैने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह दा पैगाम आया अब्बास वतवल्ला अन जाहुल आमाल वमा युद्रीका लअल्लहू यज़्ज़का। ओ नबी दा गुलाम ते नबी दा सहाबी अखां तो नबीना मेरे पाक पैगंबर अली सलाम नू मिलन वास्ते घर दे अंदर आया, नबी दरवाजा खुलिया, इबने उम्मे मकतूम अंदर दाखल हो जांदे ने। प्यारे पैगंबर अली सलाम दियां बीवियां पर्दा नहीं कीता, चेहरे नहीं छुपाए, हजरत इबने उम्मे मकतूम जदों वापस चले जांदे ने, मेरी सरकार अपनी अजवाजे मुताहरात नू फरमांदे ने, इबने उम्मे मकतूम आया ते तुसा परदा नहीं कीता, गल कीए? अर्ज कर दिया ने सोनिया और ते अखां तो नबीना सहाबीए, उस बेचारे नू ते लभदा ही कुछ नहीं, ओनू दिसदा ही कुछ नहीं, आका सोनिया अखां तो नबीने तो कादा परदा। हुण गल मेरे पाक पैगंबर दी सुन लो ते पल्ले बन लो, मेरी ओ मां
मेरियो भैनो ते बेटियो ऐ जेड़ी साड़ी सोच है अख विच हया होनी चाहिदी है अख दा पर्दा होना चाहिदा। जरा मेरे पाक पैगंबर दा फरमान पल्ले बन के ले जाओ। आओ फरमा देने ओ नबी ने तुसी ते नबीनिया नहीं। नबी दा फरमान है मुस्तफा दा फरमान। आओ फरमा देने ओ नबी ने तुसी ते नबीनिया नहीं। मेरे पाक पैगंबर अली सलातो व सलाम दिया बीवियां दे बारे कुरान ऐलान कर रहा व करना फी बयूते कुन्ना और उते फरमाया या अय्युहन नबीयो कुल अज़वाज का वनाते काल वनसाइल मोमिनी योदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबी बेहिन्ना जालिका अदना अयो रफना वलायो जहीन वकान अल्लाह गफूर रहीमा। नबी दिया बीविया नो नबी दिया बेटिया नो नबी दिया सहाबियात नो यानी मोमिना दिया बीविया नो कयामत तक दे आउन वाले मुसलमाना दिया बीविया बेटिया नो अल्लाह जुल जलाल ने पाबंद फरमा दिता योदनी ना अलैहिन्ना मिन जलाबी बेहिन्ना अपनिया ओढ़निया अपनिया चादरा लटका लो। अच्छा इथो कई आंदे ने ओ जी एदा मतलब चेहरे दा पर्दा नहीं ते चादरां लटकाण दा मतलब की है के एदा मतलब है पहला जेड़ियां औरतां सन ओ सिरों नंगियां रहिंदियां सन माज़ अल्लाह अज़वाजे मुतहरात या नबी दियां बेटियां या सहाबा दियां बीवियां के आओ सिरों नंगियां रहिंदियां सन ओ सिर ते चादरां ते पहला भी हुंदियां सन। ए आर्डर ही पर्दे वास्ते आया ए हुक्म ही पर्दे वास्ते आया योदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबी बेहिन्ना। और फिर मेरे पाक पैगंबर ने सलातो व सलाम आपने ऐसी तरबियत फरमाई गल पर्दे पर्दे दी बात ते नोट फरमा लो। प्यारे पैगंबर अली सलातो व सलाम ने कैसी तरबियत फरमाई एक दिन प्यारे पैगंबर अली सलातो व सलाम दे कोल एक खातून आए आके अर्ज कर दिए सोने मेनू मिर्गी दे दौरे पेंदे ने मिर्गी दी मेनू शिद्दत दी तकलीफ है आका सोने मेरे वास्ते दुआ फरमा दियो अल्लाह मेरिया बीमारियां दूर फरमा देवे। आका दुआ कर दियो अल्लाह मेनू शिफावां अता फरमा देवे। मेरे पाक पैगंबर अली सलाम फरमांदे ने बीबी दो ऑप्शन ने गल सुन ला दुआ मैं कर दे आंगा अल्लाह इस बात ते कादर ने शिफावा अता फरमा दे। पर ए बीबी एक होर गल भी अगर इस बीमारी ते सबर करेंगी अल्लाह बदले विच जन्नत अता फरमा देंगे। इस बीमारी ते सबर करेंगी अल्लाह तैनू बदले विच जन्नत अता फरमा देंगे। साडे वाली हालत ते है नहीं। अच्छा हजूर फिर सोच के दसांगी हुण भी मैनू की करना चाहीदा ते या असी ते फौरन ही फैसला करिए ओ अगे वेखी जाएगी आ जेडे चार दिन है ने ए ते चज नाल गुजारे जा ना मोहम्मदी साहब ए चार दिन ते बंदा चज नाल गुजारे बाकी जदो जावांगे फिर वेखांगे कबर की है हशर की है जन्नत की है दोजख की है। इथे चार दिन जिंदगी चज ना गुजारनी चाहिदी ए जग मिठा ते अगला किस डिठा इथे ते चज ना रही है। पर साडी नजर माल ते साडी नजर दौलत ते साडी नजर कारोबार ते साडी नजर आसाइशां ते साडी नजर दुनिया दे सीमो जर ते और नबी दे गुलामां दी नजर अल्लाह दे जन्नत ते
जिंदगी औखी सौखी। और मैं कहा करना जिनने 10-20 हजार दा गर्म लिबास लैके सर्दियां च पा लिया गुजर ओदी भी जानी है, ते जिनने लंडे चो 10 दी कोटी लैके पा ली गुजर ओदी भी जानी है। एक ने चरगे मुर्गे बटेरिया नाल रोटी खा ली गुजर ओदी भी जानी है। एक ने लून मिर्चा नाल खा ली गुजर ओदी भी जानी है। एक करोड़ां दियां कोठियां विच रहिंदा गुजर ओदी भी जानी है। एक कखां दी झोंपड़ी च रहिंदा गुजर ओदी भी जानी है। पर बंगले वालियों जे ताल्लक रब नाल पक्का होवे ते फिर कोठियां च रहण वालियां नालों कुल्ली च रहण वालियां दी बहुती सोहनी गुजर जांदी है। रात दे सन्नाटे च न सर्दियां दियां ठिठर दियां होईयां रातां ते एक हाकमे वक्त गुजरिया ते वेंदा कीए एक सूफी साहब पाले च ठरंडा ने ते ए कोलों दी वेख के हैरान रह गया पाले च ठरंडिया इन्हां लोकां दी भी कोई जिंदगी है। दिन चढ़िया मुलाकात होई उन्हें आख्या सुना सूफी रात कैसी गुजरी कादरी साहब रात कैसी गुजरी। उन्हें आख्या अद्धी कु तेरे वर्गी अद्धी तेरे नालों भी चंगी गुजरी अद्धी कु तेरे वर्गी अद्धी तेरे नालों भी चंगी गुजरी। कहन लगा मैं तेरी गल समझ नहीं सकिया पाले च ठर दे मैं तेनू वेखे आए नंगे जमीन ते फर्श ते लेटिया मैं तेनू वेखे आए। मैं महल्ला च सौन वाला मैं मखमल दे बिस्तर ते लेटन वाला मेरे चार चुफेरे पहरेदार मेरे चार चुफेरे बॉडीगार्ड अद्धी तेरे वर्गी गुजरी अद्धी रात तेरे नालों भी चंगी गुजरे। यार मैनु जरा समझाते सही किवें गुजरे। ओने आखिया जनाब जदो बंदा सौ जाए ओ मखमल दे फरश ते सवे ते पावे मिट्टी दे फरश ते सवे जदो नींद आ जांदी है दोवे बराबर ही हो जांदे ने। की पता लगदा किथे सुता वा जदो बंदा सौ जाए मखमल दे फरश ते सौन वाला ते मिट्टी दे फरश ते सौन वाला बराबर ही हो जांदे ने। ओने हा चलो आ ते गल समझ आउन डई है अगली नहीं समझ आउन डई। तू आने अद्धी तेरे नालों भी चंगी गुजरी ऐ ते मैनू मन तक समझा दे फलसफा हल कर दे। ओने आखिया जनाब पिछली रात तेरी सौ के गुजरी ते मेरी रब अगे खलो के गुजरी जेड़ी ओदे अगे खलो के गुजरी है ओ तेरे नालों भी चंगी गुजरी है। क्यों पिछली राती रहमत रब दी करे बुलंद आवाज पिछली राती रहमत रब दी करे बुलंद आवाज मंगन वाले कारण खुला उस दाता दा दरवाजा और उस सखी दा छड़ दरवाजा जो गैरां वल जावे मुराद रहे विच दुनिया कदी मुराद न पावे।
अल्लाह जुल जलाल वाली करां मेरे पाक पैगंबर अली सलातो वस्सलाम मेरे तेरे वास्ते कैसा बेहतरीन कायद बनाया। प्यारे पैगंबर अली सलाम दी सहाबिया नजर दुनिया दी आरजी जिंदगी ते नहीं नजर अल्लाह दे जन्नत ते वे। आ फरमांदे ने बीबी जे दुआ करवाना चाहनी है अल्लाह शिफावां अता करन ते कादर मैं दुआ कर देना वा अल्लाह शिफावां अता फरमा देंगे। ते नंबर दो जे एदे ते सबर करेंगी अल्लाह बदले जन्नत अता फरमा देंगे। एवें चंद लम्हे खामोशी दे बाद अर्ज कर दिए सोनिया जन्नत दी गारंटी तुसी दे रहे हो। सुभान अल्लाह अल्लाह दे पाक पैगंबर अली सलाम जन्नत दी जमानत दे रहे ने। अर्ज कर दिए सोनिया मैं वादा करनी आ मैं इस बीमारी ते सबर करांगी। टुरी इंज चंद कदम चल के ना फिर मेरे पाक पैगंबर अली सलाम नु आके अर्ज कर दिए गल जेड़ी मैं समझाना चाहना। अर्ज कर दिए महबूब सोनिया कदी लंघ दिया बाजार विचों गुजर दिया गली चो लंघ दिया सोनिया मिर्गी दा दौरा पै जांदा है ते मैं सरे बाजार ही डिग पैनी आं। दौरा पै जांदा शिद्दत दी वजह तो मैं सरे बाजार गिर जानी आं। आका मेरी चादर खुल जांदी है मेरा पर्दा खुल जांदा है। आका बीमारी वारे चे बेपर्दा होना वारे चे अल्लाह दे प्यारे नबी जी बस इन्नी दुआ फरमा दियो अल्लाह मेरे पर्दियां दी हिफाजत फरमा लवे। आका मेरे वास्ते इन्नी दुआ फरमा दियो अल्लाह मेरे पर्दे अंदी हिफाजत फरमा लवे। लोग आंदे ने प्यारे पैगंबर ने दुआ फरमाई है फिर ए बीबी रात जांदे आ बाजार च डिग पैंदे तड़पदी हुंदी पर कदी इनू किसे ने बेपर्दा हुंदे आ नहीं वेख्या। ओ सोने ओ सारी जिंदगी बीमारी नू सीने लगाना गवारा कर लिया सारी जिंदगी दे दुख अपनी झोली च पाने गवारा कर लेने बेपरदा होना गवारा कीता बेपरदा होना गवारा नहीं कीता। और मैं कुर्बान जावा वड्डे लोकां दियां गल्लां भी वड्डियां ही हुंदियां ने। अल्लाह अल्लाह ए मेरे पाक पैगंबर अली सलाम दी सहाबी आए आप दी जान सारा आप दी ताबेदार सहाबी आए। मैं कुर्बान जावां गल पर्दे दी हो रही है ना अल्लाह जुल जलाल ने कुरान दे अंदर एक और बड़ा प्यारा किस्सा बयान फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने वलम्मा वरदम्मा अमादियाना वाजदा अलैह उम्मतम मिनन्नास यस्कू वाजदा मिन दूने मुमरातैन तजूदार कालमा खतबुकुमा काला ताला नस्की काला ताला नस्की हत्ता युस्तर व अबूना शैखुन कबी। फसका लहुमा सुम्मत वल्ला इलज़िल फकाला रब इन्नी लेमा अनजलता एलैया मिन खैरिन फकीर।
जनाब मूसा अलैहि सलातो वस्सलाम दा किस्सा बयान फरमाया। लंबिया मुसाफ दा लंबे पेंडे तय कर दे मिस्र तो चले ने आ मदियन दे इलाके च आ पहुंचे ने। अल्लाह मैं तेरे कुरान दी अजमत तो सदके जावा आके मदियन दा खूह और खूह आज तो पहला बुजुर्गा नु पता है साडे वाला हुण दा दौर कदम कदम ते नलके कदम कदम ते पंप इस दौर दे ओ तरीका नहीं सी सहूलत नहीं सन। लोग खूहां तो लोग खुइयां तो पानी हासिल कर दे अपने जानवरां नू पानी पींदे पिलांदे वलम्मा वारा दा मा अमदियानाल वाजा दा अलैह उम्मत मिनन्नास यस्कून। मदियन दे खूह ते आ जनाबे मूसा पहुंचे ने लेकिन मंजर बड़ा अजीब तक आए लोग अपने अपने जानवरां नू पानी पिलांदे ने व्या ते दो नौजवान लड़कियां एक पासे अलग थलग होके खड़िया ने जानवर अपने अलहदा कीते ने चेहरे अपने छुपाए ने ते अलग अपने जानवरां नू लैके खड़िया ने। मैं कुर्बान जावां जनाबे मूसा अलैहि सलाम जरा करीब पहुंचे ना ते फरमांदे ने बीबी ओ भैनो गल की है पहली गल ते एवे इंज तुहानू जंगलां विच आना ही नहीं सी चाहीदा तुहाडे बाप नू आना चाहीदा सी तुहाडे किसे वीर भरा नू आना चाहीदा सी ते जे आई गईयां दे लोग पानी पिला रहे ने तुसी एक पासे अलग जानवर लैके खड़ियां दे वजह की है। अल्लाह मैं तेरे कुरान दी अजमत तो सदके जावां बीबियां ने हालात वाक तो अगा फरमाया कहन लगिया वे मुसाफरा वीरा वे अल्लाह वाले की पूछना है साडे अब्बा जी दा एक जुर्म समझिया जांदा साडे अब्बा जी दा एक कसूर समझिया जांदा और जुर्म की है ला इलाहा पढ़ लो ला इलाहा। बाज आंदे ने के ए अल्लाह दे नबी शुएब अलैहि सलाम सन बाज आंदे ने के ओ नबी शुएब नहीं सन उन्हां दे नाम ते जिस तरह अज असी अंबिया दे नामां ते अपने नाम रखने आ बच्चियां दे नाम रखने आ नबी दे नाम ते किसे वली दा नाम सी ओदियां बेटियां सन। हर हाल मैं दी बहस च नहीं जाना चाहुंदा जनाबे मूसा अलैहि सलातो व सलाम ने हालात दा जायजा लिया वेख्या ना ते ओ बर्तन जेड़ा कई आदमी रल के निकाल देने या ओ पत्थर जेड़ा कई आदमी मिल के हटान देने कल्या नहीं चुक लिया। नबी ताकतवर हुंदा ओदे नाल अल्लाह दी मदद हुंदी है कल्या नहीं ओ बर्तन निकालिया या पत्थर हटाया आप भी पानी पींदे ने इन्हां बच्चियां नू भी पानी पिलांदे ने उन्हां जानवर नू भी पानी पिलांदे ने फारग हो चुके ने ते मैं कुर्बान जावां अल्लाह जुल जलाल दे नबी ने आप एक दरख्त दे नीचे जाके अपने मालिक अगे मन फैला लिया और एक साहिबे दिल ने ना बड़ी प्यारी तर्जमानी कीती है फरमांदे ने मूसा पुछया नी तुसी हकलिया क्यों माल चरावन आया परदे विचों रो कर बोलिया असी शुएब नबी दिया जाया वे वीरा अगे नाले असाडे आउंदा आउंदा सी बाप प्यारा। मूसा पुछया हुण नहीं आया क्यों तुहाडा बाप प्यारा
लड़कियां आखियां सुन तू साथों मोमिन मुखलस ने का बाप साडे ते आया ई हो सख्त ज़ईफ बुढ़े पा बापे साडा बुढ़ा होया जिसम विच कमजोरी असी दोवें भैन बकरियां चारिए ते वीर नहीं साडा कोई कुल इलाका दुश्मन साडा गुनाह साडा कोई नहीं जुर्म साडे बाप दा कोई नहीं कुल इलाका दुश्मन साडा ते पानी पीन नहीं देंदा इस गल पारों के बाप साडा बस इको ही रब दसींदा जनाबे मूसा अलैहि सलाम ने पानी पिलाया बच्चियां टुर गईयां अपने घरां वल पहुंचियां एक गल सुनो होर नोट करके पल्ले बन के लै जाओ घर पहुंचियां ना अब्बा जी परेशान हो जांदे ने तबीयत च परेशानी दाखल हो जांदी है फरमांदे ने नी मेरी ओ बेटियो पुत्र अगे आउंदियां वी देर नाल जे जानवर तुहाडे फिर वी भुखे ते हाए हुंदे ने अज बेटा आ भी जल्दी गईयां जे जानवर भी तुहाडे रज्जे ने बेटियां भी ते आखर अल्लाह वाले दियां ने फहमो फरासत दियां मालक बेटियां ने आंदियां ने अब्बा जी परेशान ना होया जे अब्बा जी असी तुहाडी इज्जत वाली सफेद चादर ते दाग नहीं लगन देंगियां अब्बा जी परेशान ना होया जे दिल ना छोटा करे आजे बंगले वाले ओ जान दे ओ ना जिन्ना बेटियां दी इस्मत वाले सफेद चादर ते दाग लग जा ओना मापियां दा जीना मुश्किल हो जांदा है ओना वीरां दी गैरत मर जांदी है माशरे दे अंदर ओना दा मुंह कढ़ना अजाब बन जाया करदा है अब्बा जी असी तुहाडी इज्जत वाली चादर ते दाग नहीं लगन दे आंगियां अब्बा जी इंज इंज दा एक नौजवान आ मिलिया ते मैं कुर्बान जावां सीरत जेड़ी ओना बयान कीती है छोटी बेटी कहन लगी अब्बा जी ओ नौजवान एडा अजीम नौजवान मेरा मशवरा ए वे अब्बा जी ओनू असी अपना मुलाजम रख लईए क्यों ताकतवर भी बड़ा सी हया वाला भी बड़ा सी अब्बा जी ताकतवर भी बड़ा सी हया वाला भी बड़ा सी अब्बा जी ताकतवर इन्ना सी जेड़ा बर्तन कई बंदे रल के निकाल दे उस कल्ले ने पानी निकाल के सानू पिलाया ते अब्बा जी हया वाला इन्ना सी जब तक रिया उन्हें साडे वाल अख चुक के तकिया भी नहीं गैरत वाला ते हया वाला मुलाजम रखन वास्ते मुलाजम रखन तो पहला दो चीजां ज़हन च रखिया करो ये तेरी इज्जत दा सांझा होए तेरी इज्जत दा रखवाला होए तेरी भैन नू अपनी भैन समझे तेरी बेटी नू अपनी बेटी समझे हया वाला गैरत वाला अब्बा जी हया वाला इना उन्हें अख चुक के तकिया नहीं ताकतवर इना कई बंदे जेड़ा बर्तन रल के निकाल देने कल्ले ने निकाल लिया अब्बा जी इंज दा मुलाजम सानू रख लेना चाहिए हुण बाप नू अपनी बेटी ते मान किड्डा बाप नू अपनी बेटी ते नाज किन्ना फरमाया जाती ये उनू बुला के लिया बेटी जा रही है बुलान वास्ते जा रही है
अल्लाह हर एक दी बेटी नू ए हया नसीब फरमा, ए इज्जत नसीब फरमा दे। बेटी टुर पई अर्श वाले नू एदी चाल इन्नी पसंद आई, अल्लाह ने कुरान दियां आयतां बना के आमिना दे लाल ते नाजल कर दितियां ने। हया वाली बेटी फलम्मा जात हो एहदाहुमा तमशी अलस्ते याए कालत इन्ना अभी अदुका ले यजिया का अजरमा सकई तलना। फलम्मा जा वकसाल मैं कुर्बान जावा एडी गैरतमंद एडी हया वाली बेटी एक दुआ थी टुर दी आई ऊपर तौर शर्म दे एक दुआ थी टुर दी आई ऊपर तौर शर्म दे बाप मेरा तैनू सद बुलावे देवे अजर करम दे तुसा जो पानी रज पिलाया तुसा जो पानी रज पिलाया देवे ओ मजदूरी मुंह ते पल्ला शर्मो लैके ओ बोली सुखन जरूरी मूसा अजर ना लेना चावे पर भुख ने बहुत सताया अगे लग टुरी ओ बीबी ते मूसा मगर सदाया। जनाबे मूसा अलैहि सलाम तशरीफ ले जा रहे ने मुहतरमा बीबी साहिबा अगे जा रही ने राधा जो पता सी बीबी साहिबा नो जनाबे मूसा रस्तियां तो न वाकिफ ने बीबी अगे अगे चल दी जा रही है। हवा दा तेज चौंका आया इंज पिंडली तो कपड़ा हट जांदा है। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने बीबी तू पीछे चल तू पीछे चल। नबी नू ए भी गल वारा नहीं खांदी के मेरी नजर किसे गैर महरम औरत दी पिंडली ते पै जाए। तू पीछे चल अगे मैं चलना राह दा मैनू पता नहीं जिथों राह भुल जावा बोली भी ना जिधर जाना होएगा उधर वट्टा सुट दई मैं उधर नू टुर पवांगा। हया वाले ओ गैरत वाले ओ दुआ करिया कर अल्लाह साडियां बेटियां नू ए गैरत ते हया नसीब फरमा दे। मेरे भाई मेरे बरादर मैं दसे रहा वा मजमून मेरे जिम्मे दो बड़े मजमून बयाक वक्त परदा भी और सैयदा फातिमा ओदे वास्ते अलग अलग वक्त चाहिए लेकिन बड़े इख्तिसार ना नोट फरमाना। अल्लाह फरमांदे ने या अय्युहन्नबीयो कुल अज़वाज का व बनात का। एक मसला और पल्ले बन के ले जाओ और नोट फरमा के ले जाओ। मेरे पाक पैगंबर अली सलातो व सलाम दिया बीवियां वास्ते अल्लाह ने सीगा जमा दा बोलिया इसे तरह मेरे पाक पैगंबर अली सलाम दिया बेटियां वास्ते भी सीगा। कारी बिनिया मीन आबा साहब आ ध्यान लिया दे आ ओ ही
इंशाअल्लाह तशरीफ लै आने लो हुण अगली गल मैं फिर करांगा। मैं इत्थे गल अपनी मुका देना। रब्बुल आलमीन दे पाक पैगंबर अली सलातो वसलाम ने जमा दा सीगा बयान फरमाया, नबी दियां बीवियां वास्ते भी नबी दियां बेटियां वास्ते भी। फरमाया कुल अज़वाज का वबनाते का अपनियां बीवियां नू आर्डर दे दियो ते अपनियां बेटियां नू आर्डर फरमा दियो। और नंबर तीन वनेसा इल्मोमेनी अपने मनन वाले अपने गुलाम मोमिना दिया बीविया नू आर्डर फरमा दियो कि युद्धनी ना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन्ना अपनिया ओढ़निया नू अपनिया चादरा नू लटका लैन। और मैं कुर्बान जावां, मेरा ईमान ते मेरा अकीदा एवे नबी दिया बेटिया चो सैयदा फातिमा तज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जान दे उना बंगले वाले ओ मेरे पाक पैगंबर ने सलाम दी। ओ हयादार बेटे, ओ प्यारे पैगंबर दी लखते जिगर, ओ मेरे पाक पैगंबर ने सलाम दी नूरे नजर के जिन्ना दी हत्तल इमकान कोशिश हुंदी से के मेरे जिस्म ते भी किसे गैर महरम दी नजर ना पै जाए, मेरे जिस्म ते भी किसे गैर महरम दी नजर ना पै जाए। गल फिर ओथे ही आएगे, अज साडी बदनसीबी है साडियां बेटियां साडियां बीवियां साडियां भैणां साडियां हमशीरा उन्हां ने जो वेखना मगरबी तहजीब नो मगरब दे मीडिया नू वेखना ओ बनन दी कोशिश करनी है। फलानी अदाकारा इंज दे फलानी अदाकारा इंज दी। मेरी ओ माओ मेरी ओ भैनो रब दा वास्ता दे अंदाज अपनाना जे ते नबी दी बेटी फातिमा दे अपनाया करो, अंदाज अपनाने ने। मेरे पाक पैगंबर अली सलाम तो वसलाम आप दी लखते जिगर नूरे नजर सैयदा फातिमा दा किरदार ओना दी सीरत अपनान दी कोशिश करिया करो। है पैगंबर दी बेटी है, मेरे पाक पैगंबर अली सलाम तो वसलाम ने घरों अलविदा कर दिता है। निकाह जनाबे अली जल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अनहो दे नाल हो चुका है। मेरी सरकार जदों अपनी लखते जिगल नू अलविदा फरमान लगे एंज मेरे महबूब ने अपनी बेटी नू सीने ना लगाया, आपने सैयदा दे सर ते अपना नबुवत वाला हाथ रखे आए। मेरे आका फरमांदे ने फातिमा बेटा मैं अपने खानदान दे बेहतरीन बंदे दा बतौरे शौहर तेरे वास्ते इंतखाब कीता है। बेटियां वाले हो बेटियां वसान दे वाल भी मेरे मुस्तफा ने दसे ने। बीबियो धियां दी तरबियत ऐ ना करिया करो, लै धीए चलिए ते किसे नू उच्ची साह ना लैन दई, चलिए किसे नू अपने अगे बोलन ना दई, सारियां दा नाके च दम करके रख नहीं ऐ ना तरबियत करिया कर के टोर चली है। कोई बहुता औखा सौखा होए साडा घर तेरे वास्ते हर वेले खुला, तेरा प्यो जिउंदा रह तेरे वीर जिउंदे रहन, ए ना सिखाया कर, तरबियत मुस्तफा वाली दिया कर सल्लल्लाहु। मेरे आका एक दिन तशरीफ ले आए ते सैयदा परेशान परेशान, आप फरमाते ने बेटा खैरियत ही है ना, परेशान नजर आ रहे। अबू जी होना की है किसे गल तो जरा तलखी हो गई है ते अली नाराज होके घरों बार चले गए ने। तलखी हो गई, नाराज हो गए ना, गुस्से होके घरों चले गए ने। ते हजूर ने की फरमाया सी, साडे घर दाने मुके ने, चल तू मेरे नाल चल असी तेनू कपड़िया का जोड़ा बना के देन जोगे भी नहीं। ए नहीं फरमाया, ए नहीं आखिया,
घर खानू नहीं लभदा ते लड़ाइया विडी फिरदे ने, चल तू मेरे नाल चल, ए नहीं कीता। अब्बा जी अली किसे गल तो जरा तलखी हो गई है, नाराज होके चले गया ने। आप फरमांदे ने पुत्र ना परेशान हो, मैं अली नू लभ के ले आउना वा, ना परेशान हो मैं अली नू तलाश करके ले आउना वा। मेरे आका टुरे चले किधर ने, दामाद नू लभण वास्ते चले किधर ने, हैदर करार नू तलाश करन वास्ते। ते मेरे नबी सीधे मस्जिद नबवी चले गए। और मैं कहा करना साढ़े ते माहौल हुन हो नहीं ना, साडा मुंडा गुआचे ते टीवी अगो लभदा, ते साडा बाबा गुआचे ते हुके अगो लभदा। ते मेरे आका नू पता सी अली मस्जिद छड़ के लांबे जाना नहीं, मेरे आका सीधा मस्जिद नबवी तशरीफ लै गया। जाके वेखिया मस्जिद दे नंगे फरश्ते प्यारे अली लेटे ने, मेरे पाक पैगंबर अली सलाम ने जाके उठाया। आप फरमांदे ने कुम या अब तुराब, अबू तुराब मिट्टी दा प्यो, कुम या अब तुराब, कपड़े जो सारे मिट्टी ना लिबड़े सन। नबी ने उठाया और कैसा मंजर होएगा, जवाई दा ते पुत्र दा फर्क नहीं हुंदा, पर जे कुछ समझन वाला होए ते सौरे दा ते प्यो दा फर्क नहीं हुंदा, जे कुछ समझन वाला होए। जिन्हें धी दे के तैनू पुत्र बना लिया, कोई ओदी भी कदर ते इज्जत है ना। आमिना दे लाल अलैहि सलातो व सलाम आप फरमांदे ने कुम या अब तुराब, प्यारे अली नू उठाया ते कैसा मंजर होएगा जद मेरे नबी अली दे कपड़े झाड़ दे होंगे, कैसा मंजर होएगा मेरे आका जनाबे अली दे कपड़े झाड़ दे होंगे। लैके आका घर तशरीफ लै जांदे ने, कुछ देर दे बाद घरों बाहर निकले, एक अर्ज करन वाला करदा हजरत अजे हुण ते अंदर तशरीफ लै गए हो, परेशान परेशान नजर आ रहे सो। आका बाहर निकले हो, चेहरे ते खुशियां ही खुशियां नजर आ रही ने। आप फरमांदे ने तैनू पता नहीं मैं दुनिया दे बेहतरीन जोड़े दी सुलह करवा के आ रहा हूं। सुभान अल्लाह, और बेटी ऐसी होए कि अगर उन्हें सीरत अपनानी है, किरदार अपनाना, तो सैयदा फातिमा तो जहरा दा अपनाए और ना अपनी जिंदगी वास्ते नमूना बनाना, अजवाजे मुतहरात नू बनाया जाए। अगर कुरान और सुन्नत नू सामने रखे आ जाए तो फिर वाकयतन ही जिंदगी गुजारन दा मजा ही कुछ और है, जिंदगी गुजारन दे अंदर लुतफ ते सुरूर ही कुछ निराला होएगा। लेकिन जदों साडे दिलां दे अंदर कुरान और साहबे कुरान दे फरमान दी अकीदत ते मोहब्बत पैदा होएगी। अल्लाह को दुआ है अल्लाह सानू सारिआं नू कुरान और सुन्नत दे मुताबिक जिंदगी बसर करन दी तौफीक अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका।